आया है एम के गोट फार्म पर मेराज भाई के पास, जो एक से एक बकरे पाले हुए भाई, 2 दांत 3 दांत ओपन दांत तक पाले से है नो। क्या इनके एक्सपीरियंस बहुत है भाई, इनका अलग कारोबार है, पूरा कर्नाटक तक है इनका। क्या है भाई? अस्सलाम वालेकुम भाई। कुछ भी, आपका नाम भाई, एड्रेस भाई? अंबरनगर कट्टा, पवन सारी। क्या है भाई इन्हें? दूध के दांत पे विलायती है। हाँ भाई देख लिए, विलायती है भाई, ये गुड कंडीशन है ना भाई? क्या है भाई प्राइस? 15,000 है भाई। भाई आपका नंबर? अच्छी बात है भाई, डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे भाई नंबर। भाई तुम्हारे पास दूसरा भी है बकरा, वो लेके आओ भाई।